हेलो, गुड आईएमसी। कैसे हैं आप लोग? ग्रेट ग्रेट ग्रेट। आई नो एवरीवन इज डूइंग ऑसम। आप सभी का मेरे वीडियो चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी ने मेरे प्रीवियस वीडियोस को भारी मात्रा में लाइक किया, शेयर किया। आपका प्यार हमें प्रेरित करता है और भी नए वीडियोस, नए टॉपिक्स पे बनाने के लिए। प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम तक हमारी ट्रेनिंग पहुंच सके, लर्निंग उनके अंदर बढ़ सके और वो भी फील्ड में जाके वो सब लोग भी एक कारगर रूप से इस मिशन में हम सबका साथ दे पाए। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अस्थमा, जिसे हम साधारण तौर पे दमा के नाम से भी जानते हैं। ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन हो चुकी है, बहुत ही तकलीफदायक प्रॉब्लम है ये। और इस प्रॉब्लम के संबंध में मैं वीडियो बहुत पहले से बनाना चाह रहा था। ये मेरे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि मैं खुद एक दमे का मरीज रह चुका हूं, लेकिन आज बिकॉज थैंक्स टू आईएमसी प्रोडक्ट्स मेरा दमा बिल्कुल टोटली खत्म हो गया है। 4 साल से मुझे बिल्कुल तकलीफ नहीं है। एनीवेज, लेट अस गो इनटू द टॉपिक। दमा जो है वो एक प्रकार का इंफ्लेमेटरी एलर्जिक प्रॉब्लम है। और इंफ्लेमेशन मतलब सूजन, और एलर्जी, ये एलर्जी की वजह से ट्रिगर होता है। आमतौर पे ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को ज्यादा अफेक्ट करता है। इसमें होता ये है कि जो हमारी जो हवा की जो नालियां हैं, या जिसे हम लोग ब्रोंकियल्स या एयर पाथवे कहते हैं, उसमें लूमेन होता है। मतलब छोटी छोटी पाइप होती है, साधारण अगर आप लैंग्वेज में समझना चाहे तो होता क्या है कि ये एलर्जिक रिएक्शन की वजह से वहां पे इन्फ्लेमेशन मतलब सूजन आ जाती है। जो लूमेन होता है, अगर उसका डायमीटर इतना बड़ा है तो एलर्जिक रिएक्शन की वजह से ये सिकुड़ जाता है और ये जो है लूमेन छोटा हो जाता है, बंद हो जाता है। इस वजह से सांस जो है वो प्रॉपरली लंग्स तक नहीं पहुंचती है और इंसान की जो ब्रीदिंग कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। मतलब उसको बहुत ही बार बार हांफना पड़ता है अगर वो पैदल चलता है या दौड़ता है। ये सारी चीजें उससे कारगर रूप से नहीं हो पाती है। तो ये बहुत ही परेशान करने वाली प्रॉब्लम है। पूरे विश्व में अस्थमा के केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। चिंता की बात यह है कि भारत में अस्थमा और दमे की तकलीफ बहुत ही तेजी से बढ़ रही है। 2016 के आंकड़े WHO के ये दिखाते हैं कि इंडिया में ऑलमोस्ट 20 करोड़ से ज्यादा लोग अस्थमा से पीड़ित हैं और आने वाले 5-6 साल के अंदर ये तादाद 20 करोड़ से बढ़ के 30 करोड़ होने वाली है। तो ये बहुत ही चिंताजनक स्थिति है। दोस्तों, हमारा ये लक्ष्य होना चाहिए कि हम ये सारे जितने भी पीड़ित व्यक्ति है उन तक पहुंच सके और उनको हमारे प्रोडक्ट द्वारा उनको लाभ दे सके, उनको ट्रीट कर सके और मैनेज कर सके। कारण अस्थमा के क्या है? एक तो है हेरिडेटरी, ये वंश में फैमिली से आता है, माँ बाप को है, दादा दादी को है, नाना नानी को है। तो इस प्रकार से ये वंश में चलता है, हेरिडेटरी फैमिली में आता है। जिसको है ऑलरेडी, जिस बच्चे के माता पिता या दादा दादी या ग्रैंड पेरेंट्स को है तो उसको आने के चांसेस ज्यादा है। पॉल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण है अस्थमा को ट्रिगर करने का। आज पूरे विश्व में जो सबसे प्रदूषित 20 सिटीज है, शहर है, उसमें से 13 शहर भारत में है। आप सभी लोग जानते हैं, दिल्ली है, मुंबई है, चेन्नई है, रायपुर, पटना, ग्वालियर, ऐसे कुछ शहर हैं जहां पे पॉल्यूशन की मात्रा बहुत ज्यादा है। तो ऐसे सिटीज में भी जो है आपको अस्थमा के केसेस बहुत ज्यादा मिलेंगे।
तो पोल्यूशन एक बहुत बड़ा कारण है। गैस पोल्यूटेड होने की वजह से जो वातावरण में गैस है, जो केमिकल्स हैं, उसकी वजह से अस्थमा के केसेस ज्यादा मिलते हैं। ऑक्यूपेशनल अस्थमा, ऑक्यूपेशन काम से रिलेटेड अस्थमा, जो लोग बहुत ज्यादा मिट्टी का काम करते हैं, बहुत ज्यादा डस्ट का रिलेटेड काम करते हैं, उनमें अस्थमा ज्यादा मिलता है। जो माइंस में काम करते हैं, जो बड़ी बड़ी केमिकल फैक्ट्रीज में काम करते हैं, जहां पे वो केमिकल के फ्यूम्स वो लोग दिन रात इनहेल करते हैं, तो उसके वजह से उनका लंग वीक होता है, जो एयर पाथवे है वो वीक हो जाता है, कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाता है, सिकुड़ जाता है। इस वजह से भी अस्थमा होती है, एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं उसमें भी। तो ये सारे लोगों को ऑक्यूपेशनल अस्थमा होने के चांसेस है। एलर्जी के कुछ महीने होते हैं, जैसे पोलन सीजन कहते हैं। तो पोलन सीजन में बहुत ज्यादा जिसको एलर्जी है पोलन से, तो उनको हो सकती है। कई बार बहुत से लोग पेट्स को पालते हैं, डोमेस्टिक पेट्स होते हैं, जैसे बिल्ली है या कुत्ता है, उनके ऊपर जो शरीर पे जो फर होता है उसके वजह से एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। उसके अलावा कारपेट्स है, कर्टन्स है, जो जिसके अंदर बहुत ज्यादा फरी है या बहुत ज्यादा उसके अंदर छोटे छोटे फाइबर्स है, तो उस वजह से भी जो है एलर्जिक रिएक्शन ट्रिगर हो सकता है। तो एलर्जी एक बहुत बड़ा कारण है अस्थमा को ट्रिगर करने का। स्मोकिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कारण है जिसकी वजह से अस्थमा बढ़ सकता है या ट्रिगर हो सकता है। आज का जनरेशन स्मोकिंग बहुत ज्यादा करता है बिकॉज ऑफ स्टेटस सिंबल कह लीजिए या बिकॉज ऑफ हॉबी, और वो क्रॉनिक बनते बनते अगर किसी को अस्थमा है तो अस्थमा बढ़ जाएगा, और अगर नहीं है तो ही इज मोर प्रोन टू गेट अस्थमा इन फ्यूचर। तो ये हो गए कारण। अब हम बात करते हैं कि अस्थमा के सिम्टम्स क्या है, उसकी मेन उसके लक्षण क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। अस्थमा का जो मेन लक्षण है वो है ब्रेथलेसनेस, सांस फूलना, लंबी सांस मतलब शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ जिसे कहते हैं। तो सांस लेने में तकलीफ होगी, छाती में जकड़न महसूस होना, छाती में दर्द होना, टाइटनेस जिसे कहते हैं वो हो सकता है। वीजिंग आती है, जू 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 जू, जब आप एक्सहेल करते हैं, मतलब सांस जब बाहर छोड़ते हैं या जब इनहेल करते हैं, जब आप सांस अंदर खींचते हैं तो एक अलग सी एक जुई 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 आवाज आती है, जिसे हम लोग मेडिकल टर्मिनोलॉजी में वीजिंग कहते हैं। तो वीज होना, वो वीज का कारण ये है कि जो ब्रोंकियल्स है, जो एयर पाथवे है, उसके अंदर म्यूकस या बलगम जमा हो चुका है और उसने जो लूमेन है उसको कॉन्स्ट्रिक्ट कर लिया है। तो वो कॉन्स्ट्रिक्टेड लूमेन में से जब हवा पास होती है, हवा जो पास होती है बड़े प्रेशर से होती है, तो वो एक प्रकार की सीटी विस्लिंग टाइप का एक साउंड प्रोड्यूस करती है जिसे हम लोग वीजिंग कहते हैं। वीकनेस और लैक ऑफ एपेटाइट, सांस नहीं जा पा रही है, हवा नहीं जा पा रही है अंदर शरीर में, तो ऑब्वियस सी बात है कि ऑक्सीजन की कमी हो जा रही है। चक्कर आ सकते हैं, वीकनेस लग सकता है, ड्राउजी डल लगेगा, शरीर काम नहीं कर पाएगा, शरीर में अलग सी एक जकड़न टाइप महसूस होगी, और साथ में एपेटाइट, भूख कम लगती है कि कोई चीज करने का मन नहीं करता है, एपेटाइट कम है, इंसान कम खाना खा रहा है, ऑब्वियस सी बात है बॉडी में एनर्जी नहीं आएगी क्योंकि न्यूट्रिशन नहीं जा रहा है। तो वीकनेस और एपेटाइट कम होने की वजह से वीकनेस को वो बढ़ावा देती है, और वीक होने की वजह से एपेटाइट, खाने का मन भी नहीं करता है, मतलब उठ के बैठ के कुछ खाने का या कुछ भी करने का मन नहीं करता है। म्यूकस डिस्चार्ज, बलगम बनना, बलगम बनता है लेकिन बाहर नहीं निकल पाता है, कई बार खांसी आती है लेकिन बलगम नहीं आ रहा है। तो ये सारे जो है ये एक ग्रुप ऑफ सिम्टम्स है जो अस्थमा पेशेंट में आपको मिलेंगे। आमतौर पे अस्थमा छोटे बच्चों में भी मिलता है, 2 साल से लेके 40-45 साल की उम्र तक की उम्र में अस्थमा पाया जाता है। छोटे बच्चों को बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है क्योंकि उनका इम्यूनिटी कम होता है, इस वजह से वो कोप अप नहीं कर पाते हैं ये सारी चीजों से। सो हमें ध्यान रखना है कि सही समय पे हमें, अगर हमने बच्चों को ट्रीट कर लिया तो उनके सारे अस्थमा के सिम्टम्स हम लोग टोटली रिकवर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे ट्रीटमेंट की या मैनेजमेंट की। अस्थमा को ट्रीट करने के लिए सबसे पहले हमें स्टार्ट करना है डिटॉक्स से।
मैं हमेशा से मेरे हर वीडियो में ये सलाह देता हूं कि स्टार्ट कीजिए डिटॉक्स से। डिटॉक्स करना बहुत अनिवार्य है, जरूरी है। डिटॉक्स के लिए हम लोग यूज करेंगे श्री तुलसी, दिन में 3 बार 4 से 5 बूंद गर्म पानी के अंदर मिला के। एलोवेरा दिन में 2 बार, सुबह 30 ml लीजिए, रात में 30 या 50 ml खाना खाने के बाद दीजिए। आप गौमूत्र दीजिए 20 ml सुबह शाम। जो गौमूत्र नहीं लेना चाहते हैं कोई बात नहीं, उनको आप ना दे, कोई दिक्कत नहीं है। और फुट पैच 5 से 7 दिन लगाइए। ये 3 हफ्ते का डिटॉक्स करना है। डिटॉक्स करने के वक्त आपको आपने पेशेंट से बिल्कुल क्लियरली बताना है कि उनको कुछ सिम्टम्स आ सकते हैं, जैसे स्किन पे खारिश होना, या पेशाब में गंदी स्मेल आना है, ज्यादा पेशाब होना, पसीने में स्मेल आ सकती है, या लूज मोशन हो सकते हैं। ये सारे सिम्टम्स नेचुरल है, नॉर्मल है, कोई घबराने की बात नहीं है। इसका मतलब यह है कि आपका शरीर पे मेडिसिन एक्ट कर रही है, सो इट्स एब्सोल्युटली फाइन, नथिंग टू वरी। 4th वीक से आपने ये मेडिसिन स्टार्ट करनी है। श्री तुलसी 4 से 5 बूंद, डिपेंडिंग ऑन द केस, डिपेंडिंग ऑन द सीवियरिटी, डिपेंडिंग ऑन द क्रॉनिसिटी एंड डिपेंडिंग ऑन द एज, आपको डोज को डिसाइड करना है। 4 से 5 बूंद सुबह, दोपहर, शाम गर्म पानी में मिला के दीजिए। गौमूत्र 20 ml दिन में 2 बार दीजिए। गौमूत्र में नाइट्रोजन जो होता है वो नेचुरली प्रेजेंट होता है, विच इज गुड फॉर ब्रीदिंग ट्रबल्स। इट इज रियली नाइस। मिनरल्स होते हैं, विटामिन होते हैं जो बॉडी को, लंग्स को स्ट्रेंथन करते हैं। मोरिंगा में जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बहुत ही बेहतरीन न्यूट्रिएंट्स है, जो लूमेन है उसको रिलैक्स करने में काफी मदद करता है। और एंटीऑक्सीडेंट्स काफी ज्यादा है मोरिंगा में, सो इट इज अ रियली वेरी गुड प्रोडक्ट फॉर अस्थमा। हिमालयन बेरी में नेचुरल ऑक्सीजन होता है, तो जाहिर सी बात है अस्थमा में सांस की तकलीफ है, सांस नहीं ले पा रहा तो ऑक्सीजन की कमी होती है ब्लड में। तो ऑक्सीजन को नेचुरली हमें रिप्लेस करने के लिए हिमालयन बेरी आप दे सकते हो। हिमालयन बेरी इज वेरी गुड एंटी इंफ्लेमेटरी। विटामिन सी इसमें बहुत ज्यादा होता है, तो ये इंफ्लेमेशन को, सूजन को भी कम करेगा। कॉफ केयर दे सकते हैं आप, जिस किसी को खांसी की बहुत ज्यादा समस्या है तो आप उनको 15 ml कॉफ केयर दिन में 2 बार दीजिए। हिमालयन बेरी आप दिन में 2 बार 20 ml से 25 ml सुबह और दोपहर में दे सकते हैं। हिमालयन बेरी ध्यान रखिएगा कि रात में ना दें, रात में या शाम को देंगे तो हो सकता है जिसको इंसोम्निया की या नींद की प्रॉब्लम है तो उनको नींद नहीं आएगी, बिकॉज ऑफ हाई कंटेंट ऑफ विटामिन सी इन हिमालयन बेरी। च्यवन गोल्ड, छोटे बच्चों में इम्यूनिटी कम होने की वजह से भी अस्थमा की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, तो आप उनको च्यवन गोल्ड दीजिए, जिससे उनका रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेगी, उनका विकास होगा, उनका जो मसल है वो बेहतर रूप से उसका विकसित होगा, बढ़िया उनके अंदर स्ट्रेंथ आ जाएगी, इम्यूनिटी लेवल्स जो है वो बढ़ जाएगी। तो ये प्रोडक्ट्स हम जनरली अस्थमा के अंदर रिकमेंड करते हैं। मुझे कई लोगों का सवाल आता है कि सर आप अस्थमा के लिए ये प्रोडक्ट सजेस्ट कर रहे हैं, डॉक्टर आनंद बाजपेयी जी प्रोडक्ट अलग सजेस्ट करते हैं, डॉक्टर संदीप जी अलग प्रोडक्ट सजेस्ट करते हैं, तो हम क्या करें? तो मेरा इस वीडियो के माध्यम से भी आप सभी को यही मैसेज है कि जो डॉक्टर आनंद बाजपेयी जी या डॉक्टर संदीप जी जो प्रोडक्ट को सजेस्ट कर रहे हैं अस्थमा के लिए या कोई भी अदर दूसरे प्रोडक्ट प्रॉब्लम्स के लिए, वो भी सही है। वो उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से वो लोग जो दे रहे हैं वो एब्सोल्युटली करेक्ट है। मैं जो आपको बता रहा हूं ये मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से है। दोस्तों देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिए कि कोई भी बीमारी को ठीक करने के लिए कोई भी पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन या कोई पर्टिकुलर दवाई नहीं काम करेगी। अगर कोई एक बीमारी के लिए कोई एक ही दवाई काम करती तो इस विश्व में, पूरे ब्रह्मांड में सिर्फ एक ही दवाई होती। बीपी के लिए एक ही दवाई काम करती, शुगर के लिए एक ही दवाई काम करती, कैंसर के ऊपर एक ही दवाई काम करती, मोटापे पे एक ही दवाई काम करती, थायराइड पे एक ही दवाई काम करती। लेकिन हर एक पेशेंट के लक्षण अलग है, सिम्टम्स अलग है, उसकी एज अलग है, उसका एनवायरमेंट अलग है, उसका खान पान अलग है, उसकी आदतें अलग है, और ये सारी चीजों के ऊपर निर्भर करती है वो पेशेंट के बीमारी और उसकी इंटेंसिटी, उसके स्ट्रेस लेवल्स अलग है। तो सेम कॉम्बिनेशन काम करेगा हर जगह,
ये जरूरी नहीं है। तो ये एक कॉम्बिनेशन है जो मेरी प्रैक्टिस में, मेरे क्लिनिकल प्रैक्टिस में जिसने बहुत लाभ दिया है, काफी पेशेंट्स को मैं ठीक कर पाया। तो आपने इसको भी फॉलो करना है। अगर आपको लगता है कि कम ज्यादा हो रहा है, 19-20 हो रहा है, तो यू कैन ट्राई कॉम्बिनेशंस सजेस्टेड बाय डॉक्टर आनंद वाजपेयी जी या संदीप जी। तो समझने की कोशिश कीजिए कि हर बीमारी का प्रेजेंटेशन अलग होता है। एक एग्जांपल, उदाहरण के रूप में, फीवर एक तकलीफ है, एक सिम्टम है। अब फीवर में कुछ लोगों को बहुत ज्यादा प्यास लगती है, कुछ लोगों को बिल्कुल प्यास खत्म हो जाती है, कुछ लोगों को फीवर के अंदर बहुत ज्यादा ठंड महसूस होती है, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा गर्मी महसूस होती है, कुछ लोगों को बहुत ज्यादा पसीना आता है, कुछ लोगों को पसीना नहीं आता है, कुछ लोगों को फीवर के समय हेडेक होता है, कुछ लोगों को पैरों में दर्द होता है, कुछ लोगों को फीवर के समय पेट में दर्द होता है, किसी किसी को कमर में दर्द होता है। तो फीवर जो है ये एक कंडीशन है, लेकिन उसके अंदर सिम्टम्स अलग अलग हैं। तो हर एक फीवर को आप सिर्फ एक पर्टिकुलर टाइप की दवाई दोगे तो काम नहीं करेगी, आपको परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन देना पड़ेगा। तो आई होप दिस आंसर्स बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन के आंसर मैं इस एग्जांपल से दे पाया। सो सिमिलरली अस्थमा में भी आपने ये कॉम्बिनेशन आप फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपको आपके पेशेंट को राहत मिलेगी। अस्थमा में और एक चीज ध्यान रखनी है, या कोई भी क्रॉनिक प्रॉब्लम में आपको ये ध्यान रखना है कि सिर्फ दवाई यहां पूरा काम नहीं करती है। डाइट पे आपको जोर देना है, एक्सरसाइज पे आपको जोर देना है। तो डाइट के अंदर आपने ध्यान रखना है कि खट्टी ठंडी चीजें अवॉइड करवाइए। जिस चीज से वो पेशेंट को या वो व्यक्ति को एलर्जी है, वो एलर्जेन से दूर रहने को कहिए। अगर घर में पेट है तो पेट को अवॉइड करने के लिए कहिए। ज्यादा कालीन वगैरह जो कारपेट्स वगैरह है, बहुत ज्यादा फाइबर है उसके अंदर, तो वो अवॉइड करने के लिए कहिए उनको। कर्टन्स वगैरह चेंज करने के लिए कीजिए, डस्टिंग प्रॉपरली करने के लिए कहिए, सो दैट एलर्जेन से वो दूर रह सके। एलर्जिक फूड जो है वो अवॉइड करने के लिए कीजिए। कई बार कुछ फ्रूट्स होते हैं वो एलर्जी ट्रिगर करते हैं, जैसे अस्थमा में मैंने आमतौर पे देखा है कि स्ट्रॉबेरीज होती है या कीवीज होती है या अंगूर होती है, ये एलर्जिक रिएक्शन को ट्रिगर करती है, तो वो अवॉइड करने के लिए कहिए। आइसक्रीम, ठंडी चीजें अवॉइड करने को कहिए। तो ये सारी चीजों को हमें उनको डायरेक्शन देना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा। कमिंग टू एक्सरसाइज, थोड़ा सा ब्रीदिंग एक्सरसाइज, लंबी सांस है लेना, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, बैठे बैठे कर सकते हैं, टीवी देखते समय कर सकते हैं। अनुलोम विलोम, आई एम नॉट डूइंग द एग्जैक्ट थिंग बट आई एम जस्ट शोइंग यू कि अनुलोम विलोम आसन कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें करेगी क्या कि आपकी लंग कैपेसिटी को बढ़ाएगी, आपकी लंग्स को जो है और एक्सरसाइज होगी तो इट विल बी मोर फ्री, अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। तो ये कुछ सजेशंस हैं, इसको आप फॉलो कीजिए, आपके पेशेंट्स को डायरेक्ट कीजिए प्रॉपरली, तो डेफिनेटली हम जो अस्थमा की तादाद है उसको कम कर सकते हैं। आने वाले समय में जो अस्थमा, WHO कह रहा है जो अस्थमा बढ़ेगा उसको भी हम नियंत्रित कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आप सभी के लिए एक अच्छा इंफॉर्मेटिव रहा होगा। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपनी टीम्स में शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे वीडियो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब पे डॉक्टर अख्तर खान वाला सर्च कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए, सो दैट आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोस ऑन प्रोडक्ट एंड बिजनेस डेवलपमेंट आप तक पहुंच पाए और आप ज्यादा से ज्यादा सीखें और ज्यादा से ज्यादा आपकी टीम में लोगों को सिखा पाए। सो थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर ऑल द लव। आपको कोई भी प्रॉब्लम्स के लिए आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, चाहे वो बिजनेस संबंधित हो या प्रोडक्ट संबंधित हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप उससे लिखिए, मैं उसके ऊपर वीडियोस बनाऊंगा। आई होप, विश एंड प्रे आप सभी लोग तंदुरुस्त रहें, खूब पैसा कमाएं, खूब नाम कमाएं, सोसाइटी को हेल्प करें। हम लोग हमारा IMC बिजनेस में
यही एक मिशन है कि लोगों तक स्वास्थ्य पहुंचाएं और लोगों को अमीर बनाएं। ये हमारा मिशन है। आइए मिलके मिशन में हम सभी लोग काम करें। विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। थैंक यू वंस अगेन। गुड IMC।